वतीफ़ा पापा चैनल में आज हम आपका फिर से स्वागत करते हैं। आज हम आपको एक ऐसा अमल बताने जा रहे हैं जिस अमल को कर कर आप दौलत हासिल कर सकते हो। हर बीमारी आपकी दूर हो जाएगी। इस टाइम जो बीमारियां चल रही ये बीमारियां भी हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी। हर परेशानी दूर हो जाएगी। कारोबार में बरकत होगी। और अगर आपकी औलाद नाफरमान है यानी कि आपका कहना नहीं मानती है तो उसके लिए भी आप इस अमल को कर सकते हैं। घर की गरीबी को दूर करने के लिए भी आप इस अमल को कर सकते हैं। इस अमल को जो है औरतें ही कर सकती हैं क्योंकि आपको ये अमल आटा गूंथते टाइम पर ही करना है। जब आप आटा गूंथते हो तो उस टाइम पर आपको ये अमल करना है जो मैं आपको यहाँ पर इस अमल को बताने वाला हूँ। पूरा वीडियो देखिएगा। आपको पॉइंट टू पॉइंट हर बात अगर आप समझेंगे इस वीडियो के अंदर तो आपको पूरी समझ में आ जाएगी ये वीडियो कि आपको ये अमल करना कैसे है। जी हाँ, आपको जब आटा गूंदें सुबह में या दोपहर में या शाम में जिस टाइम भी आप आटा गूंदें उस टाइम पर आपको ये अमल शुरू कर देना है। कैसे करना है, किस टाइम करना है, ये सारी बात आपको वीडियो में बताई जाएगी। आपकी हर परेशानी दूर हो जाएगी। जो बीमारियां आपके घर में आ गई हैं, बीमारियां पीछा नहीं छोड़ें जिनकी वजह से आप बहुत ज़्यादा परेशान हो, पैसा लगा लगा के परेशान हो गए, दवा खिला खिला के परेशान हो गए, जादू ने बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया है, तो आपको आटे पर अमल करना है। आटा गूंथते टाइम पर ही इस अमल को करना है, इस वजीफे को करना है। अगर आपके बच्चे आपका कहना नहीं मानते हैं, आप कहते हो कि यहाँ बैठ जाओ तो वहाँ नहीं बैठते, आपका कहते हैं कि आप कहते हो पढ़ाई कर लो तो वो पढ़ाई नहीं करते हैं, आप मना करते हो आप इधर जाने को तो वो उधर ही जाते हैं, मतलब कि आपके बच्चे आपका कहना नहीं मान रहे, तो आप इस अमल को कर लीजिएगा। इंशाल्लाह इस अमल को करने से आपके बच्चे आपका कहना मानना शुरू कर देंगे। घर में बहुत ज़्यादा गरीबी है जिसकी वजह से आप बहुत ज़्यादा परेशान रहते हो, सोचते हो यार कैसे घर की गरीबी दूर हो, दिन रात इसी लगन में लगे रहते हो कि इधर से पैसा कमाया उधर से कमाया, घर की गरीबी दूर हो जाए तो भी नहीं हो पाती। तो आज मैं आपको ये अमल आटे वाला अमल बताने जा रहा हूँ। सिर्फ ये अमल जो है आपकी औरतें ही कर सकती हैं। अगर आप देख रहे हो तो आप अपने घर में जो भी आपके घर में औरतें हैं तो उनसे बोल दीजिएगा कि आप ये अमल ज़रूर कीजिएगा। आटे पर ही करना है, आटा गूंथते वक्त करना है। कारोबार अगर आपका ठप हो गया है, कारोबार में बरकत नहीं है, कारोबार कर रहे हो रात दिन में उसमें मेहनत कर रहे हो लेकिन कारोबार से कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा है, कारोबार में कोई तरक्की नहीं हो रही, नुकसान पे नुकसान हो रहा है, तो आप इस अमल को कीजिएगा। इंशाल्लाह इस अमल को करने से आपके कारोबार में बरकत होगी, आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। तो आप इस अमल को ज़रूर कीजिएगा। देखो आपको अमल किस तरीके से करना है, आपको सबसे पहले मैं आपको अमल बताने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी गुजारिश करता हूँ कि दिल से इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। बहुत मेहनत के साथ इस वीडियो को आपके सामने लेकर आया हूँ तो इसलिए आप दिल से इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखिए आपको अमल करना क्या है। जब आप आटा गूंदने के लिए बैठें, ध्यान रखना, जब आप आटा गूंदने के लिए बैठें तो उस टाइम पर आपको 5 नाम पढ़ना है। आप जब आटा गूंथते रहें तो वो 5 नाम पढ़कर आपको दम कर देना है, यानी कि दम का मतलब होता है कि फूंक देना है उस आटे पे। फिर उसकी रोटी बनाकर पूरे घर को आराम से बैठ के खाइएगा। इंशाल्लाह इसकी करने से यानी कि इस अमल के करने से आपकी सारी परेशानियां, बीमारियां, दौलत हासिल होगी, गरीबी दूर हो जाएगी, कारोबार में बरकत होगी, औलाद आपकी बात मानना शुरू कर देगी। अगर बच्चे हैं घर में बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं लेकिन पास नहीं हो पाते हैं तो इंशाल्लाह इस अमल को करने से बच्चे भी आपके पास होना शुरू हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो आपको पढ़ना क्या है देखिएगा इस तरीके से। पहले मैं आपको लिखकर यहाँ पर दिखा देता हूँ कि आपको किस तरीके से पढ़ना है। देखिए सबसे पहले तो आपको पढ़ना होगा या, यहाँ पे मैं अभी लिख देता हूँ या फत्ताहो। फिर उसके बाद आपको पढ़ना है या रज़्ज़ाको। फिर उसके बाद आपको पढ़ना है या वहाबो। फिर आपको पढ़ना है या शाफिओ। फिर उसके बाद आपको पढ़ना है या नूरो। ये 5 नाम आपको पढ़ना है देखिएगा, या फत्ताहो या रज़्ज़ाको या शाफिओ या नूरो। इस तरीके से आपको ये 5 नाम पढ़ना है। ध्यान रखिएगा आप इस तरीके से ही आपको 5 नाम है, ये 5 नाम आपको पढ़ना होंगे। जब आप आटा गूंदें, जब आप आटा गूंदने के लिए बैठें उस टाइम पर आपको ये 5 नाम पढ़ना है। जब आप आटा गूंदने के लिए बैठें तो आपको पाक और साफ हालत में ही ये 5 नाम पढ़ना है। 5 नाम पढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है। देखिए यहाँ पर आपको मैं लिख कर दिखा देता हूँ कि आपको इससे पहले और क्या पढ़ना है। 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है, फिर उसके बाद 3 ही बार आपको आखिर में पढ़ना है। ये चीज़ आप ध्यान रखिए, 3 बार आखिर में दुरूद पाक पढ़ना है। 3 बार शुरू में दुरूद पाक, 3 बार आखिर में दुरूद पाक। ये छोटी वाली आप पढ़ सकते हैं। 3 बार शुरू में दुरूद पाक, उसके बाद 3 बार आखिर में आपको दुरूद पाक पढ़ना है। आटा गूंथते टाइम पर ही आपको ये अमल करना है। आटा
ठीक है, यहाँ पे देखिएगा आटा गूंथते टाइम, आटा गूंथते टाइम पर आपको ये अमल करना है। अगर दूर नहीं दिखता हो तो यहाँ से देख लीजिएगा आप, या फत्ता हो या रज़्ज़ाक़ हो या वहाब हो या शाफ़ी हो या नूर हो, इस तरीके से आपको पढ़ना है। दौलत भी हासिल होगी, परेशानियां भी आपकी दूर हो जाएंगी, गरीबी भी दूर हो जाएगी, जो बीमारियों ने आपको घेर रखा है वो बीमारी भी चली जाएंगी। चाहे आपके सिर में दर्द होता हो, पेट में दर्द होता हो, पैरों में दर्द होता हो, घुटनों में दर्द होता हो, कहीं भी आपके दर्द होता हो, इंशाल्लाह इस अमल को करने से आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। पैसा ही पैसा होगा इंशाल्लाह, आपके घर में गरीबी भी चली जाएगी। आपके जो कारोबार में नुकसान हो रहा था इंशाल्लाह वो नुकसान होना बंद हो जाएगा, कारोबार में बरकत होगी। जो लोग आपके ऊपर जादू करा दिया करते थे, अब जादू भी आपके ऊपर असर नहीं करेगा। अगर आप इस नाम को पढ़कर आटे पर दम कर यानी कि उसकी रोटी बनाकर खाएंगे तो इंशाल्लाह आपकी सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी। लेकिन ये अमल आपको विश्वास, भरोसे और यकीन के साथ ही करना होगा। जब आप इस अमल को विश्वास के साथ करेंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से आपको इस अमल में ज़रूर कामयाबी मिलेगी। तो आपके एक शेयरिंग करने से दूसरे भाई बहन इस अमल से कामयाबी हासिल कर सकते हैं, सिर्फ आप लोगों की वजह से। तो मेरे प्यारे प्यारे भाइयों बहनों, तो आप इस अमल को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। आपके एक शेयरिंग करने से कितने लोगों की ज़िंदगी बदल सकती है। तो आप इस वीडियो को दिल से ज़रूर शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।